जब बात आती है मोटरसाइकिल मार्केट की, तो अकॉर्डिंग टू सोसाइटी ऑफ इंडियन ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग, इंडिया इज़ वन ऑफ द लीडिंग कंट्रीज इन प्रोड्यूसिंग एंड सेलिंग दीज व्हीकल्स। एंड ये कुछ टॉप 3 बेस्ट सेलिंग मोटरसाइकिल्स इन इंडिया। कैन यू गेस नंबर 1? तीसरे नंबर पे बजाज पल्सर। वेल, स्पोर्टी एंड स्टाइलिश डिज़ाइन वाली ये मोटरसाइकिल आती है डिफरेंट वेरिएंट्स में, जो रेंज करते हैं फ्रॉम 125 सीसी टू 220 सीसी। फिल्ड विद टेक्नोलॉजी लाइक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, फ्यूल इंजेक्शन एंड ABS, जो राइडिंग एक्सपीरियंस को और भी बेहतर बनाता है। इन ईयर 2022 कलेक्टिवली पल्सर लाइनअप ने अराउंड 73,000 यूनिट्स सेल किए हैं। दूसरे नंबर पे होंडा शाइन। स्टाइलिश, वेल बिल्ड एंड कंफर्टेबल फॉर लॉन्गर राइड्स। 125 सीसी की यह मोटरसाइकिल आती है विद फीचर्स लाइक CBS ब्रेकिंग सिस्टम एंड होंडास इको टेक्नोलॉजी, जो इस बाइक को काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट बनाता है। एंड दिस इज़ वाई होंडा ने सेल किए हैं ओवर 1,15,000 यूनिट्स इस मोटरसाइकिल के। पहले नंबर पे हीरो स्प्लेंडर, वन ऑफ द मोस्ट फ्यूल एफिशिएंट मोटरसाइकिल। साथ ही अफोर्डेबल प्राइसिंग, रिलायबल इंजन, लो मेंटेनेंस कॉस्ट, कंफर्टेबल एंड वेल बिल्ड विद अ वाइड सर्विस नेटवर्क, ये सारे फैक्टर्स इस मोटरसाइकिल को काफ़ी पॉपुलर बनाते हैं अमंग इंडियंस। एंड दिस इज़ वाई हीरो सोल्ड ओवर 2,66,000 यूनिट्स इस मोटरसाइकिल के इन ईयर 2022. So did you guys guess it right? Do comment down below.